अरे यार, ये बीच रास्ते पर किसने पॉटी की है? जरूर ये मेरे डॉगी का काम है। आज तो मैं उसे छोड़ूंगा नहीं। ओए डॉगी, जल्दी बता, तूने बीच रास्ते पर पॉटी क्यों की है? अरे विराट कोहली, मेरी बात का यकीन करो, मैं बीच रास्ते पर पॉटी नहीं करता हूँ। तो फिर जरूर उस गाय के बच्चे ने की होगी। आज मैं उसकी बहुत पिटाई करूंगा। ओए, तेरी हिम्मत कैसे हुई बीच रास्ते पर पॉटी करने की? चल अब पिटने के लिए तैयार हो जा। अरे विराट कोहली, मैंने वहाँ पर खरगोश को देखा था, जरूर ये उसी ने क्या होगा। तो फिर चलो खरगोश से पूछते हैं। आज मैं उसे छोड़ूंगा नहीं। ओए खरगोश के बच्चे, तेरी हिम्मत कैसे हुई बीच रास्ते पर पॉटी करने की? अरे विराट कोहली, वो पॉटी नहीं है, वो एक स्पेशल चीज है। चलो मैं तुम्हें दिखाता हूँ। ये पॉटी के जैसे दिखने वाला केक है, मैं इसे खा जाता हूँ।